नमस्कार दोस्तों, मैं मोनू राजपूत आपका आपके और अपने YouTube चैनल राजपूताना हॉर्स राइडिंग एंड बर्ड्स ब्रीडिंग ट्रिप्स चैनल के अंदर हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों जैसा कि आपको ये दिख रही है अपनी इंडिया की गोरैया चिड़िया है, इसके लिए दोस्तों मैंने ये जो कागज़ का पुट्टा होता है इसे दोस्तों मैंने इसका घोंसला बनाया दोस्तों। इसको आज ही मैंने लगाया और आज ही इसको इसने सेलेक्ट कर लिया और ये थोड़े दिनों में देखना दोस्तों अंडे बच्चे भी दे देगी इसके। इसे मैंने एक नहीं 2-3 और लगा रखी, ये भी इधर आके बैठ गई और आपको दिखाता हूँ लगा रखे अपने इस नानी के घर के अंदर। ये लगा रखा दोस्तों मैंने, और एक ही दोस्तों इधर लगा रखा है और एक दोस्तों बीच में और लगाऊंगा मैं, तो वो भी लारका है मैंने, वो भी लगाऊंगा मैं। और ये अपनी रानी है। तो दोस्तों ऐसे ही आप अपने घरों के ऊपर कहीं पे भी जगह दिखे तो आप भी इन गोरैया चिड़िया को बचाने के लिए आप भी ऐसे घोंसले और इनके मकान बना के लगा सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ में नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।